आज तो इस लड़की का सारा भांडा फुटकर रहेगा। दरअसल दोस्तों, ये दोनों बाप बेटी होते हैं, पर उसके बाप को शक था कि वह ट्यूशन के बहाने किसी के साथ गुल तो नहीं खिला रही। इसी बात का पता लगाने वह अपनी बेटी के बैग पर घंटी बांध देता है, जिससे वह जान सके लड़की कहाँ जा रही है, क्योंकि वह लड़की कानों से बाहरी और उसका बाप अंधा होता है। फिर वहां घंटी की आवाज से लड़की का पीछा करने लगता है कि तभी वह एक कार के पास जाकर रुक जाता है, क्योंकि वहां से उस लड़की की आवाजें आ रही थीं, जिसे सुनकर उसका बाप चिल्ला पड़ा। फिर उस लड़की ने जो किया उसे देखने से पहले अगर आप भी मेरी तरह पानी पीते हैं तो वीडियो को एक लाइक कीजिए। अगर शराब पीते हो तो वीडियो को अभी छोड़ दें। उसके बाद उस अंधे आदमी ने रंगे हाथ अपनी बेटी के गूंगे आशिक को पकड़ लिया।